Hello friends, today we will discuss about the Justitia editoda. In final year BHMS examination ये Justitia editoda कफ के लिए बहुत बार पूछा गया है. शॉर्ट नोट 5 मार्क क्वेश्चन में आता है. तो आज हम Justitia editoda के कफ के बारे में देखेंगे. बेसिकली इट इज़ यूज्ड इन टीजिंग कफ इन कोराइजा, निमोनिया, ब्रोंकाइटिस, थाइसिस एंड फॉर क्लियरिंग द लंग्स. बेसिकली जस्टिशिया मेडिसिन को हम कब यूज़ करते हैं? फर्स्ट स्टेज में यूज़ करते हैं. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट. इट इज़ वेरी बेनिफिशियल इन द फर्स्ट स्टेज. फर्स्ट स्टेज इसका याद रखना, ठीक है. स्टार्टिंग में हम जस्टिशिया को यूज़ करते हैं. वेरी बेनिफिशियल इन फर्स्ट स्टेज ऑफ थाइसिस and all kind of pulmonary diseases with discharge of blood in the phlegm means hemoptysis. ठीक है, जब ब्लड आ रहा हो टीबी की कंडीशन में, फर्स्ट स्टेज में कफिंग जब हो रही होती है, उस टाइम पे हम जस्टिशिया मेडिसिन को यूज़ करते हैं. और कफ़ के लिए ये बहुत अच्छी मेडिसिन है. अगर कफ़ के साथ में तुम्हें स्नीजिंग भी देखने को मिलती है, उस कंडीशन में भी जस्टिशिया का यूज़ करते हैं. वूफिंग कफ, वूफिंग कफ ऑफ चिल्ड्रन विद गैगिंग आफ्टर कफिंग एंड साइनोटिक फेज. तो बच्चों में क्या देखने को मिलती है? वूफिंग कफ के साथ में चेहरा जो रहेगा वो साइनोटिक हो जाएगा, फेस साइनोटिक देखने को मिलेगा. पैरोक्सिस्मल कफ विद सफोकेटिव ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ रेस्पिरेशन, दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट सिम्टम ऑफ जस्टिशिया. टाइटनेस अक्रॉस द चेस्ट, पेशेंट को चेस्ट के क्रॉस टाइटनेस फील होगा. कफ विद स्नीजिंग, ड्राई कफ फ्रॉम स्टर्नल रीजन एक्सटेंडिंग अलॉन्ग ऑल ओवर द चेस्ट, ब्रोंकाइटिस. अस्थमैटिक अटैक्स कैन नॉट इंड्योर अ क्लोज वार्म रूम. लास्ट, वॉमिटिंग विद कफ, कफ के साथ वॉमिटिंग भी होगी. नो फूड एंड ड्रिंक रिटेन्ड इन द स्टमक, सब कुछ वॉमिट हो जाएगा. तो बेसिकली जस्टिशिया मेडिसिन को हम कफ के लिए यूज़ करते हैं. फर्स्ट स्टेज में यूज़ करते हैं. पेशेंट में चेस्ट में टाइटनेस फील होगा, पैरोक्सिस्मल कफ रहेगा. कफ के साथ में इसको स्नीजिंग भी पेशेंट में देखने को मिलेगा. ड्राई कफ रहेगा, ठीक है. और अस्थमैटिक अटैक में पेशेंट क्लोज रूम को टॉलरेट नहीं कर पाएगा, ठीक है. और सफोकेशन फील होगा पेशेंट में. Thank you so much. This is all about the Justitia editoda cough. For more such materia medica PYQ lectures, do like, subscribe and share to my channel. Thank you.